दोस्तों ये लड़की रास्ते में खड़ी होती है कहीं जाने के लिए, तभी वहाँ एक चोर खड़ा होता है जो लड़की के बैग से पहले पर्स निकालता है, फिर मोबाइल निकालता है। यह सब कर तो दूसरा आदमी देख रहा होता है जो उस चोर से यह सब छीन लेता है और लड़की के पास आता है। जैसे ही वह लड़की के पास आता है वह लड़की उसको चाटा मार देती है, वह उस आदमी को वहाँ से भगा देती है। जैसे ही उस लड़की को पता चलता है कि उसका पर्स और मोबाइल गायब है तो वह लड़की रोती हुई उस आदमी के पास जाती है और उस आदमी से माफी मांगती है और वहाँ से पर्स वगैरह ले लेती है।